Hello students, I am Bishan Sharma, lecturer in physics. In my last lecture, I discussed applications of dimensional analysis. So let us explain these applications one by one. To check the accuracy, only correctness of a physical relation. Checking the accuracy of a physical relation depends upon the principle of homogeneity. Homogeneity of dimensions. So first application को understand करने के लिए हमें principle of homogeneity का मालूम होना जरूरी है. So पहले मैं आपको बताऊंगा principle of homogeneity. According to principle of homogeneity of dimensions, if the dimensions of all terms on both sides of a physical relation are same, then the physical relation is dimensionally correct. Or accurate or homogeneous. Principle of homogeneity हमें बताता है कि physical relation के दोनों sides में जितने भी terms हैं सभी की dimensions same होनी चाहिए. I mean to say, दोनों साइड में सभी मासेस की डायमेंशन एक जैसी होनी चाहिए, दोनों साइड में सभी लेंथ की डायमेंशन एक जैसी होनी चाहिए और दोनों साइड सभी टाइम की डायमेंशन सेम होनी चाहिए. ऐसी सूरत में जो रिलेशन है वो डायमेंशनली करेक्ट होता है. इसके लिए मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स दूंगा, उनको वेरीफाई करेंगे जिससे आपको मोर क्लैरिफाई हो जाएगा कि प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी लगा के
एक्यूरेसी कैसे चेक करनी है. सो लेट अस एक्सप्लेन फ्यू एग्जांपल्स. Check the accuracy of our following relations, following physical relations, physical relations. Number A, B equal to U plus AT, S equal to UT plus 1 by 2 AT square, B square minus U square equal to twice of AS, D, FS equal to 1 by 2 mb square minus 1 by 2 mu square, e, t equal to 2 pi square root of l upon g, f. B equal to pi P R4 over 8 eta L, where B equal to, it is volume per unit time, P it is pressure, and eta is coefficient of viscosity, coefficient of viscosity. So dear students, let us verify all these relations one by one. So first of all, I will verify this relation. Writing dimensional formula of R terms on both sides, we get you have studied this relation in your class 9th. We shall also discuss this relation in our chapter of kinematics in class 11th. लेकिन अभी उसको बाल माना है तो हम ये पिछले reference से मैं आपको ये explain कर देता हूँ. V it is final velocity, it is initial velocity, it is acceleration and it is time. So velocity means L1 T power minus 1.
this is the dimension formula of velocity. This is initial velocity. Initial velocity means it is also velocity. So it will have dimensional formula as L1 t power minus 1 plus a acceleration. The last lecture में मैंने आपको बताया था acceleration जो होती है it is L1 t power minus 2. It is dimensional formula of acceleration. T is time, so time means t1. L1 t minus 1 equal to L1 t power minus 1 plus L1 t into t. Base same है, power add हो जाएगी. It is a minus 2 plus 1. Minus 2 plus 1. L1 t power minus 1 equal to L1 t power minus 1 plus L1 t power minus 2 plus 1 minus 1. अब देखिए जहां length और time है, mass नहीं है, तो हम इसको लिखेंगे. Mass absent है, तो mass की dimension 0. ये वैसे का वैसा आएगा L1 t power minus 1 equal to length of time है, mass नहीं है, so mass की dimension 0. L1 t power minus 1 वैसे का वैसा आएगा plus length of time है, mass नहीं है, so mass की dimension 0. It is L1 t power minus 1. आप देखिए mass की dimension 0, mass की dimension 0, mass की dimension 0. तो सभी mass की dimension 0 है. Means सभी mass की dimension same है. Length की dimension 1 है, length की dimension 1 है, length की dimension 1 है. तो दोनों sides में relation के left और right दोनों sides में सभी length की dimension 1 है, जिनके same है. Time की dimension minus 1 है, time की dimension minus 1 है, time की dimension minus 1 है. तो relation के both sides में time की dimension भी same है. तो सभी quantities की अपनी अपनी dimensions same है दोनों तरफ. तो हम कह सकते हैं dimensionally LH is equal to RHS. Hence the given relation is dimensionally correct or accurate or homogeneous. मुझे लगता है ये एक्सप्लेन कर दिया मैंने, तो इतने लोग इसको चेक करेंगे, स्टडी करेंगे, डाउनलोड करेंगे, जो यूट्यूब में देखेंगे, तो लगता है मुझे बात समझ आ जाएगी. सो लेट अस एक्सप्लेन नेक्स्ट एग्जांपल. The next example is V. It is S equal to UT plus 1 by 2 AT square. फिर वैसे क्या करेंगे? Writing dimensional formula of all terms on both sides we get. ये formula आपने 9th class में पढ़ा हुआ है. As distance traveled होता है, जो initial velocity होती है, it is time taken, it is half of acceleration multiplied by square of time. S distance है, so इसकी dimension जो रहेगी, that will be L1. L1 is the dimensional formula of distance. U initial velocity, so it is velocity L1 t power minus 1
बड़ी बार बता चुका आपको मैं, मल्टीप्लाई बाई टी है, सो इट इज टी वन प्लस का साइन है वन बाई टू। जितने भी नंबर हैं जो कांस्टेंट हैं, डायमेंशन लेस कांस्टेंट है, तो एक्यूरेसी चेक करते हुए आपने डायमेंशन लेस कांस्टेंट्स को कंसिडर नहीं करना है। ये एक्सेलरेशन पहले बताया मैंने, एल वन टी पावर माइनस टू डायमेंशनल फार्मूला है एक्सेलरेशन का, टी टाइम है तो टी वन आएगा, पावर टू है तो पावर टू हो जाएगी, इट इज एल वन टी दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे, इट इज माइनस वन प्लस वन टी इंटू टी पावर याद हो जाएंगी प्लस एल वन टी पावर माइनस टू, ये वैसे का वैसा रहेगा, बहुत बार एक्सप्लेन कर चुका हूं। पावर की होल पावर ऑफ पावर मल्टीप्लाई हो जाती है टू इंटू वन टू एल वन टी जीरो माइनस वन प्लस वन कटेंगे आप जीरो आएगा प्लस एल वन टी पावर माइनस टू प्लस टू एल वन टी इंटू टी बेसेम है पावर याद हो जाएंगे माइनस टू प्लस टू ये फिर कैंसिल हो जाएंगे एल वन इक्वल टू एल वन टी जीरो प्लस एल वन टी जीरो आप देखिए कहाँ मास और टाइम नहीं है तो मास और टाइम की डायमेंशन जीरो जीरो हो जाएंगे एम जीरो एल वन टी जीरो इक्वल टू जहाँ भी मास नहीं है सो इट विल बी एम जीरो एल वन टी जीरो प्लस अब इसकी बात करेंगे लेंथ और टाइम है मास नहीं है तो मास की डायमेंशन जीरो आएगी एम जीरो एल वन टी पावर जीरो। अब देखिए मास की डायमेंशन जीरो मास की डायमेंशन जीरो मास की डायमेंशन जीरो तो सभी मास की डायमेंशन सेम है, लेंथ की डायमेंशन वन लेंथ की डायमेंशन वन लेंथ की डायमेंशन वन तो सभी लेंथ की डायमेंशन सेम है, टाइम की डायमेंशन जीरो है टाइम की डायमेंशन जीरो है टाइम की डायमेंशन जीरो है, सभी टाइम की डायमेंशन सिमिलर है सेम है तो हम कह सकते हैं डायमेंशनली एल एच एस इक्वल टू आर एच एस हैंड सॉल्यूशन इज डायमेंशनली करेक्ट। सो लेट अस चेक द थर्ड रिलेशन, बी स्क्वायर माइनस जू स्क्वायर इक्वल टू ट्वाइस ऑफ एस, ये रिलेशन भी आपने नाइन्थ में पढ़ा हुआ है, फाइनल वेलोसिटी है इनिशियल वेलोसिटी है टू डायमेंशनल कांस्टेंट है छोड़ देना है एक्सेलरेशन है और एस डिस्टेंस ट्रैवल्ड है। सो वंस अगेन राइटिंग डायमेंशनल फार्मूले ऑफ आर टर्म्स ऑन बोथ साइड्स इट इज वेलोसिटी एल वन टी पावर माइनस वन डायमेंशनल फार्मूला है वेलोसिटी का पावर टू है तो टू आएगा माइनस इनिशियल वेलोसिटी फार्मूला सेम रहेगा एल वन टी पावर माइनस वन पावर टू इक्वल टू डायमेंशनल कांस्टेंट है इसको आप इग्नोर कीजिए एक्सेलरेशन सो इट इज एल वन टी पावर माइनस टू दिस इज द डायमेंशनल फार्मूला ऑफ एक्सेलरेशन मल्टीप्लाइड बाई एस डिस्टेंस है सो इट इज एल वन। ये पावर इसको भी मल्टीप्लाई करेगी इसको भी मल्टीप्लाई करेगी सो इट इज
ताल पावर टू इंटू वन टू टू इंटू माइनस वन माइनस टू माइनस सिमिलरली एल स्क्वायर माइनस एल टू इंटू वन स्क्वायर आ गया टी टू इंटू माइनस टू टू इंटू माइनस वन इट इज माइनस टू इक्वल टू एल वन इंटू एल वन इट इज एल स्क्वायर टी पावर माइनस टू लेंथ ऑफ टाइम में मास नहीं है सो इट विल बी एम जीरो एल स्क्वायर टी पावर माइनस टू माइनस लेंथ ऑफ टाइम है मास नहीं है मास डायमेंशन जीरो एल स्क्वायर टी पावर माइनस टू इक्वल टू सॉरी लेंथ और टाइम है मास नहीं है सो इट इज एम जीरो एल स्क्वायर टी पावर माइनस टू. आप देखिए मास की डायमेंशन जीरो मास की डायमेंशन जीरो है मास की डायमेंशन जीरो है सभी मास की डायमेंशन सेम है लेंथ की डायमेंशन टू लेंथ की डायमेंशन टू लेंथ की डायमेंशन टू सभी लेंथ की डायमेंशन सिमिलर है टाइम डायमेंशन माइनस टू टाइम डायमेंशन माइनस टू टाइम डायमेंशन माइनस टू तो सभी टाइम की डायमेंशन सिमिलर है. हम कह सकते हैं डायमेंशनली एल एच एस इक्वल टू आर एच एस हेंस द रिलेशन इज डायमेंशनली ग्रेट. नेक्स्ट एग्जाम्पल एफ एस इक्वल टू वन बाई टू एम बी स्क्वायर माइनस वन बाई टू एम यू स्क्वायर. एफ फोर्स है मैंने बताया था आपको कैसे डिराइव करना है डायमेंशन फॉर्मूला है एम वन एल वन टी पावर माइनस टू. फोर्स का डायमेंशन फॉर्मूला एम वन एल वन टी पावर माइनस टू एफ डिस्टेंस ट्रेवल है सो इट इज एल वन इक्वल टू नंबर शो करना है डायमेंशन कांस्टेंट है एम मास है इट इज एम वन मल्टीप्लाइड बाई बिलास्टिंग बिलास्टिंग मीन्स एल वन टी पावर माइनस वन पावर टू माइनस हाफ वन बाई टू नंबर है कॉन्स्टेंट है डायमेंशनलेस कॉन्स्टेंट है छोड़ दीजिए एम मास है इट इज एम वन यू बिलास्टी है इट इज एल वन टी पावर माइनस वन पावर टू है तो पावर टू लिखनी है. एम वन एल वन टी पावर माइनस टू हाँ लेकिन हाँ देखिए आप ये वैसे वैसे रहेंगे एल वन इंटू एल वन इट इज एल स्क्वायर इक्वल टू एम वन टू इंटू वन एल स्क्वायर टू इंटू माइनस वन माइनस टू माइनस एम वन वैसे का वैसा इसको देखिए टू इंटू वन एल स्क्वायर टी टू इंटू माइनस वन माइनस टू एम वन एल स्क्वायर टी पावर माइनस टू इक्वल एम वन
एल स्क्वायर टी पावर माइनस टू, एम वन एल स्क्वायर टी पावर माइनस टू माइनस एम वन एल स्क्वायर टी पावर माइनस टू। तो आप देखिए मास की डायमेंशन वन, मास की डायमेंशन वन, मास की डायमेंशन वन, तो सभी मास की डायमेंशन सेम है। लेंथ की डायमेंशन टू, लेंथ की डायमेंशन टू, लेंथ की डायमेंशन टू, सभी लेंथ की डायमेंशन सेम है। टाइम की डायमेंशन माइनस टू है, टाइम की डायमेंशन माइनस टू है, टाइम की डायमेंशन माइनस टू है, तो सभी टाइम की डायमेंशन सेम है। तो हम कह सकते हैं डायमेंशनली एल एच एस इक्वल टू आर एच एस, हैंस द रिलेशन इज डायमेंशनली करेक्ट। नो एग्जाम्पल नंबर ई, इट इज टी इक्वल टू टू पाई स्क्वायर रूट ऑफ एल अपॉन जी। सो दिस इज एक्सप्रेशन फॉर टाइम पीरियड ऑफ सिंपल पेंडुलम। टी टाइम है, टू कांस्टेंट है, डायमेंशनलेस, पाई भी नंबर होता है 22/7 या इट इज 3.14, ये दोनों वैल्यूज की डायमेंशनलेस है, इग्नोर कर देना है। लेंथ ऑफ पेंडुलम होती है, लेंथ इज ऑलवेज डिस्टेंस, एंड जी इट इज एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, एंड एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी इज इक्वल टू द इज हैविंग अ सिमिलर फार्मूला लाइक दैट ऑफ एक्सेलरेशन। राइटिंग डायमेंशनल formula of all terms on both sides we get t time, it is t1 equal to इनको इग्नोर कीजिए, square root of l means length है, l1 आएगा जी एक्सेलरेशन, एल वन टी पावर माइनस टू, टी वन इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ एल वन, ये ऊपर जाएगा पावर माइनस वन हो जाएगी भाई, टी पावर माइनस टू को न्यूमरेटर में ले जाएंगे, टी की पावर पॉजिटिव हो जाएगी, टी वन इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ एल जीरो, दोनों कटेंगे आपस में, टी पावर टू T1 equal to square root of जिस क्वांटिटी की डायमेंशन जीरो होती है उसकी वैल्यू वन होती है, वन मल्टीप्लाइड बाई टी स्क्वायर T1 equal to square root of टी स्क्वायर, टी स्क्वायर इंटू वन टी स्क्वायर, ये हो जाए कटेंगे आपस में, टी वन इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ सॉरी स्क्वायर रूट हट गए आपस में, इट इज टी, टी वन इक्वल टू जिसकी कोई डायमेंशन नहीं होती, सॉरी जिसकी कोई पावर